नमस्कार दोस्तों। आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि बारिश का मौसम शुरू होते ही लोगों को सर्दी, जुकाम और खांसी की समस्या बढ़ने लगती है। तो आइए जानते हैं कि इसका उपचार क्या है। दोस्तों, एक चुटकी हल्दी पाउडर, एक छोटा सा अदरक का टुकड़ा, 4-5 तुलसी के पत्ते, एक गिलास पानी, एक चम्मच शहद और मुलेठी ले लें। सबसे पहले एक बर्तन में पानी गर्म करें। अब इसमें हल्दी, मुलेठी और तुलसी के पत्ते डालकर इसे तब तक उबालें जब तक यह पानी उबलकर आधा ना हो जाए। उसके बाद उसमें एक चम्मच शहद मिला लें। इस दवा का सेवन दिन में 2 बार करें। ऐसे ही हेल्थ फैक्ट्स जानने के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।